मुझे आज भी माँ की याद बहुत आती है। हर रात सोते वक्त उसकी आवाज़ कानों में गूंजती है कि बेटा लाइट बंद कर ले, नींद नहीं आएगी। कल रात भी वही हुआ। मैं बिस्तर पर था, आंखें बंद ही कर रहा था। तभी किसी ने धीरे से कहा, बेटा लाइट बंद कर दे। मैं चौंक गया। ये आवाज़ माँ की थी, लेकिन माँ को तो गए 2 साल हो चुके हैं। मैंने डरते डरते कमरे की लाइट बंद की और जैसे ही पलटा, वो वहीं खड़ी थी, माँ, लेकिन चेहरा उसका नहीं था।